हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एम्पलीफायर रिपेयरिंग जोन। ये हमारा एसएस से 250 वाट का एम्पलीफायर। इसमें हमारा फॉल्ट ये है कि वॉल्यूम फुल करने पर भी साउंड हमारा नहीं है। एक एलईडी जल रहा है और आवाज़ भी इसका फट रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ऑक्स ऑन पर दिया हुआ है फ्रेंड्स इनपुट। ये देखिए, अब इस कुछ वोल्टेज हम चेक करेंगे एम्पलीफायर का। पहले हम सप्लाई वाला वोल्टेज चेक करते हैं। सप्लाई वाला वोल्टेज हमारा बिल्कुल ठीक है। ये देखिए 37 वोल्ट, ये हमारा बिल्कुल ओके है। यहाँ पर भी हमारा ठीक है, 17 वोल्ट मिल रहा है। अब चलते हैं हम बेस वोल्ट की तरफ। यहाँ पर भी हमारा 0.5 बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पर चेक करते हैं, यहाँ पर भी हमारा 0.5, दोनों तरफ का बेस वोल्ट हमारा बिल्कुल ओके है। अब हम एक काज करके वो जो मेन मास्टर का जो लाइन इन वाला है उसमें डाल के देखेंगे। लाइन इन में डायरेक्ट हमारा बोर्ड में ऑडियो इनपुट होता है फ्रेंड्स, मास्टर की तरफ से। ये चैनल हमारा टोटल ऑफ हो जाएगा। अब इसमें हम लाइन इनपुट इन में डालेंगे। लाइन इन में भी वही हालत, आवाज़ फट रही है। यहाँ पर तो हमारा बिल्कुल ठीक ठाक है। 1 वोल्ट, ये देखिए फ्रेंड्स 1 वोल्ट मिल रहा है। अब हम इस ड्राइवर बोर्ड को खोलेंगे, पावर सप्लाई को अब ऑफ करते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा ऑडियो इन हो रहा है, सिग्नल इस जगह पे। ये देखिए हमारा माइनस वाला पोर्ट का ये इस कंडेंसर को हम चेक करें। हमारा ठीक है। इसको भी हम चेक कर ले रहे हैं। हमारा ठीक है। ठीक है। और जो हमारा एक कैपेसिटर है इसको खोलेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा आउटपुट ट्रांसफार्मर ये हमारा ख़राब निकला। इसको अभी हम बदलेंगे। पहले इसका हम कंटिन्यू टू टेस्ट करके दिखा दे रहे हैं फ्रेंड्स।
मल्टीमीटर को हमने ब्राउज़र मोड पे सेट करना है। ब्राउज़र मोड पे हमने सेट कर दिया है। ये दोनों टर्म्स अलग अलग है, देखिए ये 2 है और ये 2 है, ये दोनों आपस में शॉर्ट हो चुके हैं, इसलिए हमारा जो साउंड लेवल था वो फट रहा था। अब नया वाले को भी हम एक बार टेस्ट करके दिखा दे रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा नया वाला है, इसको टेस्ट करते हैं। ये देखिए ये 2 और ये 2 आपस में कोई शॉर्ट वगैरह नहीं है। ये देखिए कोई रीडिंग भी शो नहीं हो रहा है। ये हमारा नया वाला है और ये पहले हमारा लगा हुआ था। ये देखिए ये हमारा ख़राब हो गया है। अब इसको हम बदलेंगे, नया वाले को लगाएंगे। ये हमारा बिल्कुल फिट बैठ गया। अब इसको सोल्डर करेंगे। हमारा सोल्डर हो गया। ये दोनों सप्लाई अलग अलग हमारा जो 30-55 ट्रांजिस्टर के लिए है। यहाँ पर इसको एक बार हम चेक कर ले रहे हैं, उसमें शॉर्ट तो नहीं है। एम्पलीफायर को हम करते हैं पावर ऑन। मल्टीमीटर को हम 200 वोल्ट की रेंज में सेट कर दे रहे हैं। ब्लैक वाली को हमने बॉडी से कनेक्ट कर दिया है। सीरीज पे हमने पावर ऑन कर दिया है फ्रेंड्स। अब इसका जो ट्रांसफार्मर का जो इनपुट वोल्टेज है वो हम चेक करेंगे। सिक्स वोल्ट बिल्कुल ठीक है। आउटपुट पे चेक करेंगे 1 वोल्ट, दोनों पे 1 वोल्ट बिल्कुल बराबर है। अब इसको एक सॉन्ग प्ले करके हम देखेंगे। वॉल्यूम को खोलते हैं।
एम्पलीफायर हमारा रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। नए नए वीडियो में मिलते रहेंगे। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।